दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल रेमेडीज में। और आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसी औषधि के बारे में जो आप जानकर बहुत ही आश्चर्यचकित होंगे। जी हाँ, और वो औषधि है पुरानी खांसी का रामबाण इलाज। पुराने से पुरानी खांसी को आप कैसे दूर करें। यदि आप खांसी से परेशान हो चुके हैं और आपकी खांसी जा नहीं रही है तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसी घरेलू दवाई के बारे में जिसे आप जानकर निश्चित ही उसका उपयोग करेंगे। यदि आपको सर्दी खांसी हो गई है और आप डॉक्टर के पास जाना चाहते हैं तो आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है। आप हमारी बताई हुई औषधि को घर पर बैठ के ही इस्तेमाल करें। बहुत ही आसान है, एक आयुर्वेदिक दवा है जिसे आप खाएं और अपनी सर्दी खांसी को दूर करें। और आज हमारे साथ उपस्थित हैं आयुर्वेदिक रोगों के विशेषज्ञ, आयुर्वेदिक दवाइयों के प्रकांड विद्वान पीसी शास्त्री जी, जो आज हमें बताएंगे पुराने से पुरानी खांसी को हम किस तरीके से दूर कर सकते हैं। तो पीसी शास्त्री जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल रेमेडीज में। तो आज आप हमें बताने जा रहे हैं कि पुरानी खांसी को किस तरीके से हम घरेलू औषधि के द्वारा खत्म कर सकते हैं। देखिए, मैं ये बताना चाहूँगा कि ये जो आप देख रहे हैं ये एक फल है और ये पुरानी खांसी में ये रामबाण इलाज है। और इस फल का नाम है चीकू। जी हाँ, देखिए चीकू, ये फल का नाम है चीकू। चीकू से आप पुरानी खांसी किस तरीके से जड़ से खत्म कर देंगे तो आज हम जानते हैं पीसी शास्त्री जी के द्वारा, और पूरी आपको जानकारी बताएंगे कि चीकू खाने से आप पुरानी खांसी को किस तरीके से दूर कर सकते हैं। ये एक फल ही नहीं है, ये चीकू पुरानी खांसी का रामबाण इलाज है। तो शास्त्री जी बताएं, मतलब ये चीकू खाने से किस तरीके से हमारी पुरानी खांसी, पुराने से पुरानी खांसी चीकू खाने से किस तरीके से खत्म हो सकती है। देखिए, सदियों पहले हमारे जो ऋषि मुनि हुआ करते थे, जो कि वेदांग के आचार्य भी थे, उस समय वो समय था जबकि एलोपैथिक दवाओं का जन्म ही नहीं हुआ था। कोई एलोपैथिक दवाओं को जानता भी नहीं था। इन्हीं फलों के खाने से हमारे ऋषि मुनियों ने बड़ी खोज और के पश्चात ये सिद्ध किया था कि ये कुछ फल ऐसे होते हैं जो कि आयुर्वेदिक में इनका बड़ा ही महत्व है। इस फल को आप देख रहे हैं, इसे चीकू कहते हैं। इसका चिकित्सा शास्त्र में बड़ा ही महत्व है और ये बहुत ही गुणकारी है। किसी भी शख्स को यदि पुरानी से पुरानी अगर खांसी है तो इस फल के खाने से वो खांसी खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, शास्त्री जी ऐसे बता रहे हैं चीकू खाएं खांसी भगाएं, चीकू खाएं सर्दी भगाएं। चीकू एक फल ही नहीं, एक आयुर्वेदिक दवाई है पुराने से पुरानी खांसी की। चीकू एक औषधि है जिसके खाने से आपकी सर्दी खांसी दूर हो जाएगी। चीकू एक रेमेडीज है जो आपकी पुराने से पुरानी खांसी को दूर कर सकता है। चीकू एक आयुर्वेदिक दवा है जिसे खाने से अब आपको सर्दी जुकाम हो गया है तो वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। ये शास्त्री जी तो बताएं आप किस तरीके से मतलब चीकू खाना है और इसके चीकू खाने से सर्दी जुकाम जो हो जाता है अक्सर, वो किस तरीके से दूर किया जा सकता है। देखिए, जो पीड़ित व्यक्ति है, जिसको खांसी है, सर्दी है, जुकाम है, वो सुबह के वक्त नित्य कर्म से निपट करके और यदि धूप निकली है तो धूप में बैठ करके खाली पेट इस चीकू को खा सकता है। देखिए,
इसका खाना कोई नहीं, सरल है। और ये इसको आप ये देख रहे हैं, ये बड़ी सरलता से और बहुत ही मुलायम है। इसके छिक्कल को छीला जा सकता है। इसके छिक्कल को छील करके इसको बच्चे, वृद्ध और तरुण व्यक्ति भी, कोई भी इसका सेवन कर सकते हैं और अपनी इस खांसी और जुकाम को दूर कर सकते हैं। तो ये सुबह के वक्त खाली पेट इसको खाया जाए और खा करके 1 घंटे तक आप कोई भी चीज को ना खाएं और 1 घंटे पश्चात खाना खा सकते हैं। तो ये अपना पूरा असर आपको देगा और आपकी बीमारी को दूर भगाएगा। तो दोस्तों, जिस तरीके से आप देख रहे हैं, चीकू एक पुरानी खांसी की आयुर्वेदिक दवा है। चीकू एक रामबाण इलाज है पुरानी से पुरानी खांसी का, और इसको किस तरीके से आपको इस्तेमाल करना है ये पूरी जानकारी शास्त्री जी हमें दे रहे हैं। इस तरीके से आप चीकू का इस्तेमाल करें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल रेमेडीज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। और हम इसी तरीके की बहुत ही घरेलू औषधियों के बारे में अपने चैनल पर जानकारी देते हैं, जिससे आप विभिन्न प्रकार की औषधियों के बारे में जानें और घरेलू उपाय आप अपने घर पर बैठे ही कर सकते हैं। तो शास्त्री जी, इस तरीके से चीकू का इस्तेमाल करना है जैसे कि आप बता रहे हैं, और ये पुरानी से पुरानी खांसी को खत्म कर सकता है। ठीक, जो भी पीड़ित व्यक्ति है उसको ये मैंने बताया कि इसको छील करके, ये आप इस देख रहे तरीके हैं, से आप छील सकते हैं, देखिए छील करके और आप इसका सेवन कर सकते हैं। ये बहुत ही मुलायम होता है, बगैर दांतों के भी इसको खाया जा सकता है और ये बहुत ही लाभदायक है। और भी अनेक बीमारियों में ये जो है गुणकारी है। तो दोस्तों, इस तरीके से आप चीकू खाएं और पुरानी से पुरानी खांसी को आप दूर करें। तो दोस्तों, आज हमने आपको बताया कि पुरानी से पुरानी खांसी आप चीकू के खाने से कैसे दूर कर सकते हैं। तो चीकू एक बहुत ही रामबाण इलाज है सर्दी और खांसी के लिए। चीकू खाने से आप अपनी पुरानी से पुरानी खांसी को दूर कर सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं। यदि आप सर्दी और खांसी से परेशान हो गए हैं, आप दवाइयां लेकर परेशान हो गए हैं, थक गए हैं और आपकी सर्दी खांसी नहीं जा रही है, आपको पुरानी खांसी हो गई है, आप दवा तो ले लेते हैं लेकिन वो फिर दोबारा आपको खांसी होने लगती है, तो आप चीकू खाएं और पुरानी से पुरानी खांसी को खत्म कर दें। तो इसी प्रकार से देखते रहिए हमारे चैनल रेमेडीज को, जिसमें हम आपको विभिन्न प्रकार की आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में बताते हैं और विभिन्न प्रकार की जानकारियां आपको प्रोवाइड करते हैं, जिनका आप बहुत ही घरेलू उपाय होते हैं और बड़ी आसानी से आप अपने घर पर इन सारी औषधियों का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप विभिन्न प्रकार की बीमारियों से दूर रह सकते हैं। यदि आपने हमारे चैनल रेमेडीज को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। इसी प्रकार से देखते रहिए हमारे चैनल रेमेडीज को, जिसमें हम आपको बताएंगे अगली वीडियो में एक नई औषधि के बारे में, जिससे जो आपको हजारों रोगों से रखेगा दूर। तब तक नमस्कार, धन्यवाद।